आज मैंने एक बत्तख के बच्चे को उसकी मम्मा से मिलवाया। देखना चाहोगे कैसे? चलो मेरे साथ। मैं आ गया हूँ मेरे दोस्त। आ, अरे बेबी, रो मत, चुप हो जाओ। आ जाओ, मैं आपको यहाँ से लेक के अंदर धक्का मारता हूँ और उसके बाद आप तैरने लग जाना। देखा, अब आप नहीं डूब रहे हो। चलो, अब आप तैरते हुए अपनी मम्मा के पास जाओ। बाय बाय। इसीलिए कहते हैं, डर के आगे जीत है।